हे व्हाट्सअप, दिस ग्रीन पॉलीगेम्स और ग्रीन पॉलीगेम्स के चैनल में फिर से मोस्ट वेलकम है। और यहाँ पर जब आप इसको अनबॉक्स कीजिएगा तो थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट आपको फील होगा, क्योंकि इसका डब्बा देख करके आपको हार्ट अटैक आ सकता है। क्योंकि इसका मैंने दिया है 2000 रुपये और डब्बा आता है कुछ इस टाइप का, चाइनीज़ टाइप का, थर्ड क्लास टाइप का। जो बोल रहा हूँ मैं खुल के बोल रहा हूँ आपके सामने। यहाँ पर खुद देखो ब्रो, यहाँ पर ये हालत इसकी। फ़िलहाल तब हम लोग क्या कर ही सकते हैं जब ये ऐसा ऑप्शन मार्केट में अवेलेबल ना हो। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। सिंपल यहाँ से ऐसे करेंगे, इसको ऐसे उठा देंगे और फीलिंग मज़ा नहीं आया जैसा मज़ा आना चाहिए था। ये यूज़र मैनुअल है, इसको भाई साहब संभाल करके रखना, क्योंकि इसमें शॉर्टकट दिया हुआ है कि कैसे यूज़ करना है कीबोर्ड को। क्योंकि ये हाफ़ कीबोर्ड है, इसमें गेमिंग के लिए सबसे बेस्ट है। लेकिन अब तुम इसमें सोचोगे कि एप्लीकेशन को लिख दें तो थोड़ा सा मुश्किल होगी। तो सिंपल सबको साइड करते हैं। और ये है हमारा हाफ़ कीबोर्ड बोल लो, गेमिंग कीबोर्ड बोल लो, या कुछ भी बोल लो। और सबसे बढ़िया बात है कि ये ब्रेड केबल दिया हुआ है। और ये जो स्विच इसमें यूज़ किया गया है वो आपका, ये देखो थोड़ा सा नज़दीक करते हैं, दिख रहा होगा आपको। यस, ये है ब्लू स्विच। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको बोला था कि मैनुअल को अपने पास रखने के लिए यहाँ पर इम्पॉर्टेंट पार्ट स्टार्ट होता है। यहाँ पर फंक्शन FN की आपका ये हो गया। फंक्शन के साथ आप यहाँ पर FN3 जब आप यूज़ कीजिएगा, FN4 यूज़ कीजिएगा, तो यहाँ पर ये कलर आप चेंज कर सकते हैं कीबोर्ड का, जस्ट लाइक FN+5। तो FN+5 जब हम लोग प्रेस करेंगे तो ये रेड हो गया, इस टाइप से येलो हो गया, ग्रीन हो गया, इस टाइप से ये कलर चेंज होता है। और यहाँ पर आपका मैनुअल में जब जाइएगा तो स्विच लाइट इफ़ेक्ट करके FN और टैब के साथ आप यूज़ होता है। ये देखिए, ये पूरा सॉलिड रेड हो गया। फिर उसके बाद धीरे धीरे ये चेंज हो रहा है। ये आप चाहें तो इसको ऑफ भी कर सकते हैं, आपको ये डिस्ट्रैक्शन हो रहा है तो इस टाइप से काम करता है। तो यूज़र मैनुअल को भाई फेंकना मत, इसको रखना और आराम से समझा। यहाँ पर माइक्रो सेटिंग भी दिया होगा कि इसको किसके साथ यूज़ करना है। तो भाई सिंपल मैं आपको बता रहा हूँ, ये कीबोर्ड सिर्फ शो ऑफ करने के लिए है, गेमिंग करने के लिए है, या आपके घर पे आपके फ्रेंड आते हैं और आपके रिश्तेदार आते हैं तो उनको दिखाने के लिए। काम करने के लिए आपको वापस से इसी कीबोर्ड पे आना पड़ेगा। आपको काम करने के लिए वापस से इसी कीबोर्ड पे आना पड़ेगा। तो पुराना वाला कीबोर्ड मत फेंक देना, या इसको तुम अगर सेल आउट करते भी हो तो एक ब्लूटूथ वाला ले लेना यार। और दोनों का मैं फर्स्ट में एक बात कर रहा था ऑडियो से रिलेटेड, जस्ट लाइक भाई इसका ज़्यादा टैक्टाइल मेरे को फील हो रहा है, इसका थोड़ा स्मूथ है। ये देखो, इसका कट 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 मतलब कान पे लगने वाला, कि इसका यूज़ करोगे तो लोग बोलेंगे ओ भाई साहब इसका ज़्यादा आवाज़ है यार। मेरे को पहले लगा कि ये, लेकिन ये स्मूथ है। ये थोड़ा सा प्रोफेशनल टाइप का, जैसे आप टाइप वाइप कर रहे हो तो तरीके का लगेगा। ये थोड़ा सा लगेगा भाई कड़क। तो दोनों में डिफरेंस यही है। बाकी मैनुअल इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट। मैनुअल को रखो, मैनुअल से सीखो उसको। प्लस इसमें ये जो चीज़ जो दिया हुआ है ना भाई, एक नंबर, ये तो बहुत ही मस्त चीज़ है। तो अब एंड में हम लोग सिंपल में ओवरऑल बात कर लेते हैं कि कीबोर्ड कैसा है। तो सिंपल हम लोग बात करना चाहते हैं कि कीबोर्ड बहुत अच्छा है और ये आपको मज़ा आएगा अगर आप गेमिंग पर्पज़ से ले रहे हैं। तो अगर आप इसको किसी और पर्पज़ से ले रहे हैं तो उस पर भी आप ले सकते हैं, लेकिन ये गेमिंग पर्पज़ के लिए परफेक्ट है। स्पेस बार यहाँ पर आपको मिल जाएगा। बहुत ही गंदा आवाज़ करता है लेकिन चलेगा, बाकी सब एक नंबर है। और इस बजट रेंज में यही बाकी आपको मैकेनिकल कीबोर्ड मिलेगा, और इस बजट के नीचे में मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं मिलेगा। तो थोड़ा सा सब्र करके अच्छा कीबोर्ड ले लो
और शो ऑफ करने के लिए सबसे मस्त है।